महाराणा प्रताप के बारे में कुछ ऐसी बातें भी प्रसिद्ध हैं जिन पर प्रथमतया विश्वास करना कठिन होगा। जैसे उनके भाले का वजन 81 किलो, छाती का कवच 72 किलो, भाला, कवच, ढाल और 2 तलवारें, कुल मिलाकर के उनका वजन 208 किलो था। ये सारी चीजें आज भी उदयपुर राजघराने के संग्रहालय में सुरक्षित हैं। 208 किलो के वजन को लेकर के महाराणा प्रताप युद्ध क्षेत्र में चलते थे और युद्ध करते थे। 7 फीट और 5 इंच लंबे प्रताप के घोड़े के बारे में कई किस्से प्रसिद्ध हैं। उनके घोड़े का नाम चेतक था। आज आपको चेतक की वो कविता सुनाते हैं जो कभी भारत के सरकारी स्कूलों के पाठ्यक्रम का हिस्सा हुआ करती थी। श्याम नारायण पांडे की चेतक पर लिखी कविता भी प्रताप की तरह अजर अमर है। वह कविता है, रण बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। ये हल्दी घाटी नामक महाकाव्य से लिया गया है। उस हल्दी घाटी नामक महाकाव्य का 12वां सर्ग है। तो हम सब इसको प्रारंभ से देखते हैं। निर्बल बकरों से बाघ लड़े भिड़ गए, सिंह मृग छौनों से घोड़े गिर पड़े गिरे, हाथी पैदल बिछ गए बिछौनों से, हाथी से हाथी जूझ पड़े भिड़ गए, सवार सवारों से घोड़ों पर घोड़े टूट पड़े, तलवार लड़ी तलवारों से। हयरुंड गिरे गजमुंड गिरे, कटकट अवनी पर शुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरिझुंड गिरे, भू पर हय विकल वितुंड गिरे, क्षण महाप्रलय की बिजली सी तलवार हाथ की तड़प तड़प, हय गजरथ पैदल भगा भगा, लेती थी बैरी वीर हड़प। क्षण पेट फट गया घोड़े का, हो गया पतन कर कोड़े का, ऊपर सातंक सवार गिरा, क्षण पता न था हय जोड़ी का। चिघाड़ भगा भय से हाथी लेकर, अंकुश पिलवान गिरा, झटका लग गया फटी झालर, हौदा गिर गया निशान गिरा। कोई नतमुख बेजान गिरा, करवट कोई उत्तान गिरा, रण बीच अमित भीषणता से लड़ते लड़ते बलवान गिरा। होती थी भीषण मार काट अतिशय, रण से छाया था भय, था हार जीत का पता नहीं, क्षण इधर विजय क्षण उधर विजय। कोई व्याकुल भर आह रहा, कोई था विकल कराह रहा, लोहू से लथपथ लोथों पर कोई चिल्ला अल्लाह रहा। धड़ कहीं पड़ा सिर कहीं पड़ा, कुछ भी उनकी पहचान नहीं, शोणित का ऐसा वेग बढ़ा, मुर्दे बह गए निशान नहीं। शेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का न तमाशा था, वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता मेना रखवाली था, ले मृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। चेतक की लड़ाई करते हुए लिखते हैं, रण बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। गिरता न कभी चेतक तन पर, राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा अरिमस्तक पर या आसमान का घोड़ा था। जो तनिक हवा से बाघ हिली लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। कौशल दिखलाया चालों में, उड़ गया भयानक भालों में, निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ा कर वालों में। है यहीं रहा अब यहाँ नहीं, वह वहीं रहा है वहाँ नहीं, थी जगह न कोई जहाँ नहीं, किस अरिमस्तक पर कहाँ नहीं। बढ़ते नद सा वह लहर गया, वह गया गया फिर ठहज्रमय बादल सा, अरि की सेना पर घर गया। भाला गिर गया गिरा निशंग, हय टापों से खन गया अंग, वैरी समाज रह गया दंग, घोड़े का ऐसा देख रंग। अब राणा प्रताप जी के तलवार का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं, चेतक पर तलवार उठा रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। कल कल बहती थी रणगंगा, अरिदल को डूब नहाने को, तलवार वीर की नाव बनी चटपट उस पार लगाने को। वैरी दल को ललकार गिरी, वह नागिन सी फुफकार गिरी, था शोर मौत से बचो बचो, तलवार गिरी तलवार गिरी। पैदल से हय दल गज दल में, छिप छप करती वह विकल गई, क्षण कहाँ गई कुछ पता न फिर, देखो चमचम वह निकल गई। क्षण इधर गई क्षण उधर गई, क्षण चढ़ी बाढ़ सी उतर गई, था प्रलय चमकती जिधर गई, क्षण शोर हो गया किधर गई।
क्षण शोर हो गया किधर गई। क्या अजब विषैली नागिन थी जिसके डसने में लहर नहीं, उतरी तन से मिट गए वीर फैला शरीर में जहर नहीं। थी छुरी कहीं तलवार कहीं वह बरछी अशिखर धार, कहीं वह आग कहीं अंगार, कहीं बिजली थी कहीं कटार, कहीं लहराती थी सिर काट काट बर खाती थी भू पाट पाट बिखराती अवयव बाट बाट तनती थी लोहू चाट चाट। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे, मेवाड़ सिपाही लड़ते थे दूने तिगुने उत्साह भरे। क्षण मार दिया कर कोड़े से रण किया उतर कर घोड़े से, राणा रण कौशल दिखा दिया चढ़ गया उतर कर घोड़े से। क्षण भीषण हलचल मचा मचा राणा कर की तलवार बढ़ी, था सूर रक्त पीने को यह रणचंडी जीभ पसार बढ़ी। वह हाथी दल पर टूट पड़ा मानो उस पर पवि छूट पड़ा, कट गई वेग से भू ऐसा शोणित का नाला फूट पड़ा। जो साहस कर बढ़ता उसको केवल कटाक्ष से टोक दिया, जो वीर बना नभ बीच फेंक बरछे पर उसको रोक दिया। क्षण उछल गया अरि घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, वैरी दल से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। क्षण भर में गिरते रुंडों से मदमस्त गजों के झुंडों से, घोड़ों से विकल वितुन्नों से पट गई भूमि नरमुंडों से। ऐसा रण राणा करता था पर उसको था संतोष नहीं, क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह पर कम होता था रोष नहीं। कहता था लड़ता मान कहाँ मैं कर लूं रक्त स्नान कहाँ, जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ। भाला कहता था मान कहाँ, घोड़ा कहता था मान कहाँ, राणा की लोहित आंखों से रव निकल रहा था मान कहाँ। लड़ता अकबर सुल्तान कहाँ, वह कुल कलंक है मान कहाँ, राणा कहता था बार बार मैं करूं शत्रु बलिदान कहाँ। तब तक प्रताप ने देख लिया लड़ रहा मान था हाथी पर, अकबर का चंचल साभिमान उड़ता निशान था हाथी पर। वह विजय मंत्र था पढ़ा रहा, अपने दल को था बढ़ा रहा, वह भीषण समर भवानी को पग पग पर बलि था चढ़ा रहा। फिर रक्त देह का उबल उठा जल उठा क्रोध की ज्वाला से, घोड़ा से कहा बढ़ो आगे बढ़ चलो कहा निज भाला से। हाय नस नस में बिजली दौड़ी राणा का घोड़ा लहर उठा, सत सत बिजली की आग लिए वह प्रलय मेघ सा घर उठा। क्षय अमिट रोग वह राज रोग ज्वर सन्निपात लगवा था, वह था शोर बचो घोड़ा रण से, कहता है कौन हवा था वह। कर भाला भी बोल उठा राणा मुझको विश्राम न दे, बैरी का मुझसे हृदय गोभ तू मुझे तनिक आराम न दे। खाकर अरिमस्तक जीने दे बैरी उरमाला सीने दे, मुझको शोणित की प्यास लगी बढ़ने दे शोणित पीने दे। मुर्दों का ढेर लगा दूं मैं अरि सिंहासन ठहरा दूं मैं, राणा मुझको आज्ञा दे दे शोणित सागर लहरा दूं मैं। रंचक राणा ने देर न की घोड़ा बढ़ आया हाथी पर, वैरी दल का सिर काट काट राणा चढ़ आया हाथी पर। गिर की चोटी पर चढ़कर किरणें निहारती लाशें, जिनमें कुछ तो मुर्दे थे कुछ की चलती थी सांसें। वे देख देख कर उनको मुरझाती जाती पल पल, होता था स्वर्णिम नभ पर पक्षी क्रंदन का कल कल। मुख छिपा लिया सूरज ने जब रोक न सका रुलाई, मुख छिपा लिया सूरज ने जब रोक न सका रुलाई। सावन की अंधी रजनी वारिद विसरूती आई, सावन की अंधी रजनी वारिद विसरूती आई। जयतु भारतम।